बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आज आपको एक बात बताऊंगा, वो आपने ज़िंदगी में कभी नहीं करना। कभी भी लोगों को अपने आने वाले अगले कदम के हवाले से न बताएं जो आप अपनी ज़िंदगी में लेने जा रहे होते हैं, क्योंकि जब आप कदम के बारे में पहले से बताएंगे, जब आप वो आप टारगेट से अचीव करेंगे, तो आपके अंदर वो खुशी नहीं होगी, क्योंकि आपने वो पहली जो कदम है आपने पहले लोगों के सामने बात रख दी थी। तो जो कदम आप उठाओगे उसके बारे में कभी किसी से जिक्र नहीं करना। दूसरी बात ये कि जब आप कदम के बारे में लोगों को बताओगे, जब टारगेट के बारे में लोगों को बताओगे, तो लोग आप पे तंज करेंगे, ताने देंगे, तनकीद करेंगे, हंसेंगे कि भाई आप ये काम नहीं कर सकते, आप ये काम नहीं कर सकते, आप कैसे करोगे, आप खुद को देख लो, आप ये काम कैसे करोगे। तो कोशिश करें कि ज़िंदगी में जब भी आप कदम उठाए उस कदम के बारे में किसी को नहीं बताना चाहिए और किसी को बताना भी नहीं, क्योंकि लोग आप पे हंसेंगे, तनकीद करेंगे। और आप वो कहते हैं ना कि मेहनत ऐसी खामोशी से करो कि तुम्हारी कामयाबी शोर मचाएगी। इंशाल्लाह मेहनत ऐसी खामोशी से करेंगे कि हमारी कामयाबी इंशाल्लाह शोर मचाएगी इंशाल्लाह। बेस्ट ऑफ लक।